तुम्हें ज्यादा ही मेरी चिंता है तो तुम खड़े है जाओ यहाँ से, तुम बैठ जाओ वहाँ जाके, मैं तुम्हारी सीट पे बैठ जाऊँ। कब ते बकरी बकर करे जा रहे हो, मैं करूँ मैं ना बैठ पाऊंगा वहाँ। गुस्सा मत हो भाई साहब, गुस्सा मत हो, हम बैठ जाएंगे वहाँ जाके, तुम बैठो यहाँ, लो बैठो भाई साहब बैठो, तुमने बड़ी चिंता करी। हाँ अब लग रही हो राजा बाबू से। हाँ का देख रहे हो सास के जवान मत निकाल दिए मुँह पे बैठने की, बता रहा हूँ फाड़ दूंगा तो बीच में थे तेरी। बहुत देर से चपड़ सुन रहा हूँ, बहुत देर से गाँव में खुजली है रही है तेरे। अगर तेने मुँह पे गई भाई साहब बैठ जाओ तो अभी ट्रेन में तो बाहर फेंक दो, ध्यान रखिए आप बात। भाई साहब ट्रेन में सफर कर रही हो तो रूल्स इनको पालन करो थोड़ा। रूल से गए तेल लगा पूरा, तो लगवाना तो अपनी गाँव पे तू बता, अभी लगा मोते मूड मत मारो, लिकर जा नहीं पेल दूंगा तो।